मैंने शैतान बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों 28 तारीख 7वां महीना 2024 अल्हम्दुलिल्लाह अख्तर गोट फार्म आज इतवार का दिन है। आप लोगों के लिए माल लाया टेडी टापरा हैदराबादी जो भी है इंशाल्लाह वो पेश करेंगे। अल्लाह पाक का नाम लेके और प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेके शुरू करेंगे। सबसे पहले मेरा नंबर ये है कि दोनों नंबर यूफोन और जोंग। तो शुरू करते हैं, स्टार्ट करते हैं। वीडियो पूरी देखा कर, अच्छी अच्छी बातें होंगी। डेरा गाजी खान, डेरा इस्माइल खान की लोकेशन से बचें, वहाँ पे बहुत फ्रॉडगिरी हो रही है। सस्ता माल दिखाकर दूसरों का माल होता है, मगर क्या करते हैं फेसबुक में लगा देते हैं और आप लोग बन जाते हो भाई, ये पैसे लगा देते हो, फिर जानवर उसका होता ही नहीं है। पहले वीडियो कॉल पर जानवर देखें अगले बंदे के पास है या नहीं है। तो शुरू करते हैं जी दोस्तों। सबसे पहले शुरू करते हैं माशाल्लाह इन दो बकरों खस्सी बकरे में लाए हूँ माशाल्लाह। दोनों बकरे 8 महीने के, एक मुंडा है और एक माशाल्लाह सिंगों वाला। ये 2025 के लिए वीआईपी जानवर मेरे पास है, वो भी डबल हड्डी में। देखें माशाल्लाह खूबसूरती देखें। रेट भी सुनोगे, गोश्त के भाव में कुर्बानी हो रही है। सिर्फ और सिर्फ 85,000 में जोड़ा आपको मिल रहा है। किसी दोस्त को चाहिए इनके लिए रब्ता थोड़ा, क्योंकि माल ज़्यादा है, वीडियो थोड़ी लंबी बनेगी माशाल्लाह। दोनों के 85,000 किसी दोस्त को चाहिए इनके लिए रब्ता कर माशाल्लाह माशाल्लाह। ये देखें दोस्तों, दोनों के 85,000 किसी दोस्त को चाहिए इनके लिए रब्ता करें माशाल्लाह। तो आइए देखते हैं दोस्तों और क्या है। वीडियो पूरी देखें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे चैनल को इतना सपोर्ट करें ताकि ये इंशाल्लाह हर बंदे को पता पड़े, फराटियों से बच सके। भाई ये फराटगिरी कर रहे हैं, डेरा गाजी खान, डेरा इस्माइल 5 उंगलियां बराबर भी नहीं है, मगर ये है कि देख कर लिया करें जी दोस्तों। इंतज़ार की घड़ियां ख़त्म। तो आज मैं हेरन टाइप की बकरियां लाया हूँ माशाल्लाह। ये माँ है इसकी, ये बच्ची है माशाल्लाह। ये फीमेल बच्ची इसकी देख रहे हो, ये इसकी बच्ची है माशाल्लाह। बहुत ही प्यारी। रेट भी सुनोगे अख्तर भाई, जल्दी भिजवा दो, मैं किराया भी दे रहा हूँ माशाल्लाह। ये देखें दोस्तों, ये देखें दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ 35,000, सिर्फ और सिर्फ 35,000। 15,000 में बच्चा लगा लो, 20,000 में बकरी, 20,000 में बकरी लगा लो, 15,000 में बच्चे। दोस्तों क्या महंगा है ये, आप लोगों की मोहब्बत है, इससे और सस्ता क्या लोगे। ज़रा चल जाने दे। ये देखें दोस्तों जी दोस्तों माशाल्लाह आज मैं एक 0 साइज़ की बकरी लाई हूँ, बिल्कुल तैयारी पे माशाल्लाह। कलर चेक करें, मगर हाथ रखने खुद को नहीं दे रही है, बहुत मगरूर है माशाल्लाह, बिल्कुल तैयारी पे। रेट भी सुनोगे हैरान हो जाओगे, नायाब चीज़ है माशाल्लाह। सिर्फ और सिर्फ 30,000 आज इंशाल्लाह। बिल्कुल रेट ऐसा है, काफ़ी दोस्त बहुत कमेंट करते हैं अख्तर भाई आपके रेट ज़्यादा है। तो पीछे से ही माल महंगा है, जब सस्ता मिलता है तो सस्ता देते हैं। ज़रा चलें जाने दे। ये देखें दोस्तों, ये देखें माशाल्लाह माशाल्लाह। खाली का कलर देखें, फैज़ देखें माशाल्लाह। ये देखें दोस्तों माशाल्लाह माशाल्लाह। दोस्तों पटेरी बकरी 2 बच्चों के साथ, नरमादी बच्चे माशाल्लाह। दोनों बच्चे नरमादी हैं, किसी दोस्त को चाहिए, दोनों बच्चे नरमादी हैं। रेट एक होगा 55,000 में दोनों बच्चों के साथ। 25,000 में बकरी लगा लो, 30,000 में बच्चे बुरे नहीं है। 25,000 में अगर बच्चे लगा लो, 30,000 में बकरी नहीं है। 30,000 में बकरी लगा लो, बच्चे 25,000 में बकरी लगा तो फिर भी महंगा नहीं है दोस्तों। इंशाल्लाह सिर्फ और सिर्फ 55,000 में किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए भी रब्ता करें। दांतों में 6, 2 बच्चों के साथ। बरसात का मौसम आने वाला है दोस्तों, बस चल रहा है ऊपर, बरसात आने वाली हो सकता है, इसकी वजह से वीडियो जल्दी जल्दी बना रहे हैं। सिर्फ और सिर्फ 55,000 दोनों बच्चों के साथ जी दोस्तों। हिरन लाया हूँ, हिरन देखें माशाल्लाह। जिनके पास हिरन है नर, तो उसके लिए बकरी लेवे। जहाँ ऐसे ही शौक के लिए, फार्म हाउस के लिए भी बहुत बेहतरीन है दोस्तों। वीआईपी चीज़ मेरे पास है, ये रेट भी बिल्कुल मुनासिब है। 25,000 में नायाब चीज़ आपको मिल रही है। 25,000 में हो सकता है लगी हुई हो, कोई भरोसा नहीं है, गारंटी नहीं है, मगर हो सकता है लगी हुई हो। मगर मेरा खाली का सौदा। जरा चले इधर माशाल्लाह माशाल्लाह। सिर्फ और सिर्फ 25,000। सींग देखें, खूबसूरत देखें, नायाब चीज़ है। हाँ मतलब ये देखें दोस्तों एक 0 साइज़ की टेडी मेरे पास आई है, नायाब चीज़ माशाल्लाह। रेट भी बिल्कुल मुनासिब है इंशाल्लाह। जो पहले कॉल करेगा दोस्तों उसके नसीब में। सिर्फ और सिर्फ 25,000 दांतों में 4 पे आ रही है माशाल्लाह। समझो हो सकता है लगी हुई हो, मगर मेरा सौदा खाली का है दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ 25,000 में। ये देखें दोस्तों जी दोस्तों देखें इंतज़ार की घड़ियां ख़त्म। तो काफ़ी दोस्तों की फरमाइश आ रही है दुम्बा लाओ दुम्बा। तो आज मेरे पास दुम्बा नहीं आया, बालू आया, बालू की शक्ल में दुम्बा आया है माशाल्लाह। देखें दोस्तों खूबसूरती देखें, जोड़ देखें, बिल्कुल बछड़े की तरह है दोस्तों। रेट बिल्कुल एक ही होगा 28,000। किसी दोस्त को चाहिए, रेनबो कलर में आया हुआ, इसका मेहंदी लगी हुई है मगर वाइट कलर में। ज़रा जाने दो इसको बेटा। सिर्फ और सिर्फ 28,000 में किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए भी रब्ता करें। ये देखें देखें माशाल्लाह रेनबो बच्चा मेरे पास आया है दुम्बा, वो भी माशाल्लाह खारे का, वाइट टांगों में माशाल्लाह रेनबो है। किसी दोस्त को चाहिए, रेट एक ही होगा 17,000। खूबसूरती देखें, चेक करें माशाल्लाह। चलें ज़रा, ये देखें 17,000 में किसी दोस्त को चाहिए, रेट एक ही होगा दोस्तों। काफ़ी दोस्त बोलते हैं 1000 तो कम करो, मगर रेट एक ही है।
जी दोस्तों माशाल्लाह माशाल्लाह 2025 की कुर्बानी के लिए बकरा आ गया टेढ़ा मेरे पास, बहुत ही खूबसूरत वीआईपी कलर में। किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए भी रब्ता करें। काफ़ी दोस्त बोलते हैं 2025 के लिए टेढ़े लाओ। दोस्तों वाला सेट घुमें, ये देखें बहुत ही खूबसूरत एक ही कलर में काला, उस तरफ आया है वाइट डब्बा। रेट एक ही होगा, कमी पेशी नहीं, सिर्फ और सिर्फ 25,000। जो पहले कॉल करेगा दोस्तों उसको मिलेगा, इससे कमी 1 रुपया भी नहीं है। रक्शे का किराया अलग से लगेगा। जरा घूमे सो सेट पे जाने दे। ये देखें दोस्तों बहुत खूबसूरत बच्चा है माशाल्लाह। किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए रब्ता करें। जी दोस्तों माशाल्लाह माशाल्लाह आज मेरे पास 2 जोड़ी आई है, दोनों माशाल्लाह नर मादी वीआईपी में माशाल्लाह खड़े कानों में। ज़रा कान देखें माशाल्लाह, खूबसूरती देखें। ये देखें दोस्तों ये दोनों नर मादी जोड़े, ये वाला नर है, ये वाली मादी है। रेट एक ही होगा, कमी पेशी नहीं होगी दोस्तों। 50,000 रुपये के 50,000 में जोड़ा है। किसी दोस्त को चाहिए। काफ़ी दोस्तों ने फरमाइश की टेढ़े लाओ असल 0 साइज वाले, तो ये वाली फ़ीमेल है, ये वाला मेरा। ज़रा चलाएं उधर, जाने दो उधर। ये देखें दोस्तों सिर्फ और सिर्फ 50,000 में किसी दोस्त को चाहिए। जोड़ा है माशाल्लाह, खूबसूरत जोड़ा जी, नर मादी। ये वाला नर है, ये वाली मादी है। किसी दोस्त को चाहिए इनके लिए रब्ता करें। जी दोस्तों काफ़ी दोस्त बोलते हैं हल्के रेट वाली लाएँ, चीना मक्खी प्रिंट में पट लाया, हो सकता है लगी हुई हो, कोई मेरा खाली का सौदा है। रेट भी बिल्कुल मुनासिब 17,000। 17,000 में किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए रब्ता करें। जाने दे माशाल्लाह माशाल्लाह, चीना मक्खी प्रिंट में मारे नहीं। ये देखें दोस्तों सिर्फ और सिर्फ 17,000 में किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए रब्ता करें। जी दोस्तों माशाल्लाह माशाल्लाह ये होती है दोस्तों मकड़ी कलर में टेढ़ी मेरे पास आई है, धीरे बिल्कुल तैयारी पे। बड़े पेट की बकरी, वजनी बकरी है माशाल्लाह, मकड़ी कलर में। किसी दोस्त को चाहिए। रेट एक ही होगा, किसी दोस्त को चाहिए सिर्फ और सिर्फ 35,000। तकरीबन 20 दिन लेगी बच्चे देने में। सिर्फ और सिर्फ 35,000 में किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए भी रब्ता करें। तो माशाल्लाह ये भर जोड़ी मेरे पास आई है, नर मादी, मुनासिब रेट वाले। काफ़ी दोस्त बोलते हैं अख्तर भाई मुनासिब रेट वाले लाओ। ये वाली मादी है, ये वाला नर है। सिर्फ और सिर्फ 35,000 जोड़े के 35,000 किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए भी रब्ता करें। सिर्फ और सिर्फ 35,000 माशाल्लाह माशाल्लाह। देखें दोस्तों जाने दे, इंतज़ार की घड़ियाँ ख़त्म। तो काफ़ी दोस्त झातन का तलब कर रहे हैं, तो झातन मेरे पास 2 आए हैं नर। अगर किसी को मादी चाहिए तो मादी भी लेकर लाऊंगा, मगर ऐसे नर दोस्तों नहीं मिलते हैं माशाल्लाह माशाल्लाह। दोनों का रेट एक ही होगा, कमी पेशी नहीं होगी। 40,000 80,000 नकोड़ चेक करें असल में माशाल्लाह। ये देखें दोस्तों असल में माशाल्लाह, दोनों असल में पेट खाली है। जल्दी वीडियो बना रहा हूँ दोस्तों। काफ़ी दोस्तों की फरमाइश थी जल्दी माल वीडियो बनाओ, तो दोस्तों सिर्फ और सिर्फ 80,000 में किसी दोस्त को चाहिए। इनके लिए भी रब्ता करें। नकोड़ देखें माशाल्लाह, वज़न देखें खाली माशाल्लाह। अगर तैयार हो गए तो लाखों रुपये का चीज़ है। जी दोस्तों माशाल्लाह माशाल्लाह 2 फीमेल 1 मेल। बर्बरियों के शौकीन आ जावे दोस्तों माशाल्लाह। ये वाला नर है, ये मादी है, ये मादी है। मगर दोस्तों ये महंगी चीज़ है, ये महंगा माल होता है। काफ़ी दोस्त फरमाइश तो करते हैं, मगर रेट जब सुनते हैं तो फिर पीछे हट जाते हैं। तो इस तरह ये माल महंगा है दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ 1,20,000 में तीनों। जौन सा चीज़ भी चाहिए 40,000 रुपये का एक पड़ेगा। ज़रा छोड़े इसको। ये देखें दोस्तों माशाल्लाह हैदराबादी टापरी हिरन टाप की माशाल्लाह। देखें दोस्तों खूबसूरती खाली चेक करें। दोनों मादी है, दोनों लगी हुई है ताज़े बकरे से माशाल्लाह। ये तकरीबन 2 दिन हो गए लगी हुई है, एक पहले से ही लगी हुई है। रेट एक ही होगा 60,000। 30,000 में किसी दोस्त को चाहिए। हैदराबादी टापरी हैं, रब्ता कर रहे हैं। अख्तर भाई का नंबर लिखा हुआ है, आप बिल्कुल रब्ता कर जाने छोड़ जाने। दोस्तों गुलाबी बकरी मेरे पास आई है, थोड़ी कमज़ोर टाइप की है, मगर कानों की पट्टियाँ बहुत ही अच्छी है। किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए रब्ता करें। सिर्फ और सिर्फ 35,000। किसी के पास बकरे हों या बकरियाँ हों, उनके साथ रख दे बहरहाल। वाकई काम कमाल की चीज़ है माशाल्लाह। सिर्फ और सिर्फ 35,000 में। दांतों में 4 6 की तरफ आ रही है। 35,000 में किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए रब्ता करें। तो वीडियो का एंड हो गया। दुआ में याद रखना, अल्लाह पाक खुश रखे, आबाद रखे। मदीने वाला सरकार सदा आप लोग आबाद रखे, इनके साए पे हो। और मुझे भी सपोर्ट किया करें, ऐसा माल लाता रहूं। और गर्मी है, परेशान से बच, गर्मी से अपने बच्चों को बाहर रखें, घर में रखें। बिल्कुल बहुत ही गर्मी है, मैं अभी वीडियो बना रहा हूँ शदीद गर्मी में। अल्लाह पाक खुश रखे, आबाद रखे सदा। अल्लाह पाक आपके साया आपके बच्चों पर रखे, और बच्चों का साया ज़िंदगी भर आप पर रखे। हमें भी दुआ में याद रखें। तो ऐसा माल लाता रहूँ, आप लोगों को दिखाता रहूँ शौक। और आज माल जो मैं लगाया हूँ, समझो ये जो पहले कॉल करेगा दोस्तों, ये उसके नसीब में होगा। और एक बकरी मेरे पास, ये छोटे बच्चों वाली बकरी है, हैदराबादी टापरी। ये उसका बच्चा है। 40,000 डिमांड मैंने की थी, वो भी बकरी पर खड़ी और सामने ये रही, ये वाली। ये 40,000 रुपये में किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए भी रब्ता करें। तो ये दोनों नंबर मेरे लिखे हुए हैं, किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए इस पर रब्ता कर सकते हैं।